कहने को कई लोग हैं अपने, पर कह देने भर से कोई अपना नहीं हो जाता। यूं तो जमाना जानता है हमें, मगर जानने भर से कोई पहचाना नहीं जाता। एक चीज सिखाई है जिंदगी की ठोकरों ने कि भले ही काफिला हो आपके पीछे, लेकिन जरूरत पड़ने पर आपके कोई साथ नहीं।